हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। आज की इस वीडियो में मेरे पास Realme का मोबाइल रिपेयरिंग के लिए आया हुआ है। इसका मॉडल नंबर है Realme 6। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इसको रिपेयर करके दिखाने वाले हैं। कस्टमर का कहना था दोस्तों कि इसमें स्पीकर प्रॉब्लम है, कि स्पीकर की साउंड बहुत ही कम आ रही है, बिल्कुल मच्छर जितनी। आपको सुनाकर भी दिखाता हूँ, देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कितनी कम साउंड आ रही है, तो जिस कारण दोस्तों काफ़ी दिक्कतें होती हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको अच्छी तरीके से इसको रिपेयर करके दिखाने वाला हूँ, क्या प्रॉब्लम इसमें बनती है। तो फ्रेंड्स, फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। मोबाइल को रिपेयर करने से पहले दोस्तों इसको स्विच ऑफ करना ज़रूरी होता है, तो फटाफट से इसको स्विच ऑफ कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। अब दोस्तों इसको खोलना स्टार्ट करते हैं। इसको खोलने के लिए आपको इसको हीट करके इसके बैक पैनल को रिमूव करना होता है। उसके बाद दोस्तों आपको इसको खोलना होता है। तो फटाफट से दोस्तों इसको हीट करके यहाँ से रिमूव करते हैं। उसके बाद इस तरीके से इसको खोलेंगे। फ्रेंड्स, मेरे पास हॉट एयर गन नहीं है, तो देखते हैं दोस्तों किस तरीके से इसको खोलते हैं। उसके बाद इस तरीके से हम इसको खोलने वाले हैं, इस कड़क प्लास्टिक की सहायता से। तो फटाफट से देखते हैं दोस्तों किस तरीके से खोलते हैं। थोड़ा सा हीट तो करने की इसको करनी पड़ेगी दोस्तों जुगाड़। दोस्तों, मैंने इसको टंगस्टन वाले बल्ब की सहायता से इसको हीट करके खोला हुआ है इस तरीके से। काफ़ी आसान था मेरे हिसाब से दोस्तों। ऐसा करने से फ़ोन ख़राब नहीं होगा। वैसे भी ये फ़ोन मेरे को लग रहा है रिपेयर हुआ है, तो इस कारण ये आसानी से यहाँ पर खुल चुका है। और इस तरीके से मैंने इसका बैक पैनल को रिमूव कर दिया है। काफ़ी आसान तरीके से दोस्तों ये निकल चुका था, क्योंकि ये रिपेयर था। ग्लू भी इसमें हल्की हल्की लगाई थी, जिस कारण ये आसानी से निकल गया इस तरीके से। अब दोस्तों सारे स्क्रूओं को हम रिमूव कर लेते हैं। यहाँ पर से देख सकते हैं सब बोर्ड में भी स्क्रू है और ऊपर मदरबोर्ड में भी स्क्रू लगे हुए हैं। तो फटाफट से सारे स्क्रूओं को रिमूव करते हैं। तो फ्रेंड्स, करते हैं स्टार्ट। उसके बाद दोस्तों हम इसको खोलेंगे, जो कि नॉर्मल फ़ोनों की तरह खुलता है बाद में इस तरीके से। तो फटाफट से स्क्रू को रिमूव करते हैं। सारे स्क्रू को रिमूव करने के बाद दोस्तों आपको इसका जो सिम ट्रे है उसको निकाल देना होगा इस तरीके से, वरना ये दिक्कत पैदा कर सकता है। तो इसको निकाल दें। उसके बाद दोस्तों आप इसको खोलें, तो काफ़ी आसान तरीके से खुल जाता है। नॉर्मल स्मार्टफोन जैसे खुलते हैं दोस्तों, वैसे ही खुलता है बाद में इस तरीके से। तो फटाफट से खोलते हैं। इसके जो एक्स्ट्रा बैक कवर था उसको हमने रिमूव कर दिया है। अब आपको अच्छी तरीके से इसको खोलना होगा और अच्छी तरीके से पलटना होगा, क्योंकि इसमें जो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का पत्ता यहाँ पर अड़ेगा। तो इसको हमें इस तरीके से यहाँ पर से निकालना होगा, इसके कनेक्टर को। तो इसको निकाल लेते हैं कुछ इस तरीके से। तो कुछ इस तरीके से हमारा बैक पैनल एकदम रिमूव हो चुका है। तो इसको साइड रख देते हैं, तो इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, अब हमने इसमें काम करना होगा मेन मोबाइल में। देखते हैं दोस्तों किस तरीके से इसकी दिक्कत जो है सॉल्व होती है। सबसे पहले दोस्तों इसके सब बोर्ड को हमें बाहर निकालना होगा। आप चाहे तो कैमरा हटा सकते हैं, मैं कैमरा अभी नहीं हटाऊंगा। तो सबसे पहले सब बोर्ड में से स्पीकर को बाहर निकालते हैं। स्पीकर कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ जाता है। तो स्पीकर को हमें चेक करना होगा मल्टीमीटर से कि ये ओके कंडीशन में है कि नहीं। तो फटाफट से मल्टीमीटर को लेकर आता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर मैं मल्टीमीटर को लेकर आ चुका हूँ। मल्टीमीटर को आपको सिंपली बजर मोड में सेट कर लेना है इस तरीके से, कंटिन्यूटी मोड में। अब आपको इसमें पॉजिटिव एंड नेगेटिव में इसकी पिन में इस तरीके से इसको लगाना है। और देख सकते हैं 8 ओम लगभग इसमें रीडिंग आ रही है। सॉरी दोस्तों, अभी शॉर्ट हो चुका है, 1 मिनट। तो देख सकते हैं यहाँ पर पिन में आप टच करेंगे तो 8 ओम यहाँ पर बता रहा है। इसका अर्थ हमारा स्पीकर एकदम ओके कंडीशन में है। तो फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहें किस तरीके से हम इसको स्टेप बाय स्टेप रिपेयर करते हैं। तो ये स्पीकर तो एकदम ओके कंडीशन में है, तो इसको साइड रख दिया है। अब हम स्पीकर के वाली जो पॉइंट है यहाँ पर प्लस माइनस के, उसमें आपको GR वैल्यू टेस्ट करनी होगी। देखते हैं दोस्तों कितनी वैल्यू आती है। आपको मल्टीमीटर को लेना होगा सिंपली, और इसको आपको वही बजर मोड में यहाँ पर रख देना है। डायोड मोड कहते हैं जिसे। पीले वाले मल्टीमीटर में बजर और डायोड मोड एक ही साथ होता है। तो आपको इस तरीके से इसको लगा देना है। अब आपको ब्लैक प्रोब को स्पीकर के पॉइंट में एंड रेड प्रोब को आपको ग्राउंड कर लेना है, और इसमें रीडिंग को चेक करना है कितनी आ रही है।
तो मल्टीमीटर आपको इसमें स्क्रीन नहीं दिख रही होगी, तो इस तरीके से मैं इसको कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छी तरीके से दिखे। तो इस तरीके से अब आपको GR वैल्यू इसमें टेस्ट करके दिखाता हूँ कितनी आ रही है। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर 500 के लगभग यहाँ पर GR वैल्यू मिल रही है एक पॉइंट में, और दूसरे पॉइंट में भी लगभग 455 मिल रही है, जो कि एकदम ओके है। तो इसका अर्थ हमारी IC से लेकर स्पीकर के पॉइंट तक जो ट्रैक आ रहे हैं दोस्तों वो एकदम ओके कंडीशन में है। इसका अर्थ दोस्तों प्रॉब्लम तो कहीं से भी नहीं दिखाई दे रही है। देखते हैं दोस्तों क्या प्रॉब्लम बनती है। तो फटाफट से इसको ऑन कर लेते हैं। तो इस तरीके से हम इसको शॉर्टकटली ऑन करेंगे इस तरीके से, और ये ऑन हो जाएगा। देख सकते हैं Realme आ चुका है लिखा हुआ। अब थोड़ा वेट करते हैं दोस्तों, इसको ऑन करके देखते हैं और इसमें साउंड टेस्ट करते हैं। तो देखते हैं दोस्तों क्या होता है। तो इसको ऑन होने का वेट करते हैं थोड़ा सा। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पर ऑन भी हो चुका है, जल्दी से ऑन हो जाता है। अब फटाफट से दोस्तों इसमें हम वही स्पीकर रिंग में जाते हैं, वही साउंड एंड नोटिफिकेशन में। तो देखते हैं दोस्तों स्पीकर में अभी भी साउंड आती है कि नहीं। हो सकता है इसमें जो स्पीकर है वो अच्छी तरीके से नहीं लगा हो, लूज हो रहा हो, जिस कारण से साउंड ना आ रही हो, क्योंकि इसके स्क्रू भी मैंने देखे खोलते वक्त भी काफ़ी लूज कंडीशन में थे, उस कारण ऐसी प्रॉब्लम बन सकती है। तो फटाफट से हम इसमें साउंड टेस्ट करते हैं। तो देखते रहिए दोस्तों। तो इसको अच्छी तरीके से मैं यहाँ पर इस तरीके से दबा लेता हूँ। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं साउंड आ चुकी है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप भी स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को समझेंगे तो आसानी से आप भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो फटाफट से इनको दोबारा से इसमें कस लेते हैं अच्छी तरीके से स्क्रू को, और फटाफट से इसको स्विच ऑफ कर लेते हैं दोबारा से। तो इस तरीके से दोस्तों आपको अच्छी तरीके से एक बार देख लेना है, स्पीकर को चेक कर लेना है ऐसी कंडीशन में, और GR वैल्यू टेस्ट कर लेनी है। उसके बाद आपको अच्छी तरीके से इसको लगाकर भी देख लेना होगा स्पीकर को, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो 100% आपका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा अगर यही प्रॉब्लम आ रही है। तो आप फटाफट से सारे स्क्रू को अच्छी तरीके से हम लगा लेंगे। तो इस तरीके से आपको एक बार इनके पॉइंटों को भी साफ कर लेना होगा ब्रश की सहायता से। उसके बाद अच्छी तरीके से इसको लगा लेना होगा कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स स्पीकर में यहाँ पर कनेक्टर होते हैं जो अच्छी तरीके से इसमें नहीं मिल पाते हैं कभी कभी, क्योंकि इसके स्क्रू भी एकदम ढीले लगे हुए थे, जिस कारण से एकदम दब नहीं पा रहा होगा। तो हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा स्क्रैच कर लेते हैं ताकि कार्बन वगैरह हट जाए इसमें से, और अच्छी तरीके से दोबारा से सारे स्क्रू को हम लगा लेंगे एकदम टाइटली। तो हमने इसको साफ कर लिया है। अब फटाफट से इसके पैनल को लगाते हैं, इसको स्पीकर वाले को कुछ इस तरीके से, और फटाफट से सारे स्क्रू को यहाँ पर लगाते हैं और इसको बंद करते हैं फटाफट से। तो देखते रहिए।
दोस्तों कुछ इस प्रकार से हमने सारे स्क्रू को इसके लगा लिया है। कुछ स्क्रू यहाँ पर से गायब भी थे तो हमने उसको भी लगा लिया है। तो इस तरीके से आपको भी काम करना होगा, अच्छी तरीके से स्क्रूओं को लगाना होगा, वरना कोई भी दिक्कत आ सकती है बाद में। तो हमने सारे स्क्रू लगा लिए हैं। अब फटाफट से इसको हम ग्लू की सहायता से बाद में चिपका देंगे और आपको एक बार दोस्तों इसको चेक कर दिखा देता हूँ अब क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो ऑन करते हैं दोस्तों दोबारा से और आपको दिखाते हैं साउंड आ रही है कि नहीं। मोबाइल ऑन हो चुका है दोस्तों, फटाफट से साउंड एंड वाइब्रेशन में जाते हैं। देखते हैं साउंड आ रही है कि नहीं। देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपने देखा कि किस तरीके से हमने इसकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया है स्पीकर वाली। तो इस तरीके से आप भी कर सकते हैं। अगर आप स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को समझते हुए काम करेंगे तो काफ़ी आसान हो जाता है दोस्तों प्रॉब्लम तक पहुंचना। तो आई होप फ्रेंड्स आपको मोबाइल रिपेयरिंग का ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।